फ्रेंड्स, मैं जीत सिंह एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक OST कॉल्ड वबाल। ओरिजिनल साउंड ट्रैक है। सिंगर इज यशल शाहिद एंड नवेद नौशाद। जाने माने नाम है। नवेद नौशाद का काम बहुत ही बढ़िया है, मुझे भी बहुत पसंद आता है एंड आई एम श्योर आपको भी पसंद आता है। तो यही OST हम लेकर आए हैं क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी कमेंट सेक्शन में कि आइए वबाल पर भी रिएक्ट कीजिए, तो हम आज ले आए हैं। और इसकी थोड़ी सी डिटेल और देते हैं। लिरिक्स कमर नशाद, कंपोजर नवेद नशाद, राइटर कायसरा हयात। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइज मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जैसे अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो प्लीज़ नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब से ही हमें मोटिवेशन मिलता है काम करने का। आप हमें सब्सक्राइब करेंगे, हम आपके लिए नए नए वीडियोज़ लाते रहेंगे, नए नए OSTs लाते रहेंगे और ऐसे ही आपको एंटरटेन करते रहेंगे। आप कमेंट सेक्शंस में आपके सजेशंस जो आएंगे हम उन पर भी काम कर रहे हैं 1 by 1। और आज देख रहे होंगे आसपास मेरे ना तो हनी है, ना दिलजान है, ना ही दिवांकर है, बट सून वी विल बी मीटिंग अगेन एंड वी विल बी शूटिंग सम OSTs जो आपकी डिमांड पर होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब कीजिएगा एंड थैंक्स बटन भी आ गया है मेरे चैनल पे गाइज, तो थैंक्स पे भी आइए, क्लिक कीजिए और ऐसे ही अपना प्यार दिखाते रहिए। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हैं और आपके लिए ये OST शुरू करते हैं। वबाल साउंड ट्रैक बाय यशल शाहिद एंड नवेद नशाद। Here we go. तू झल्लाए कमला निमाड़ा है, फिर किस गल दा पंगा तू पाना है। ना मत्ते लग वे तू दुनिया दे, ऐ दंगल ते मुक ही जाना है। ये ख्वाहिश भवर है जो रुकती नहीं, दुआ है ये ऐसी जो लगती नहीं। मर्जी में तेरी तो कुछ भी नहीं। बंदिया ना कर अपनी, हर सू खुदा है तू कुछ भी नहीं। बंदिया ना कर अपनी, हर सू खुदा है तू कुछ भी नहीं। दिल की तमन्ना है चांद भी ये तोड़ ले, तारों की चमक को दामन में जोड़ ले। चाहतों के दरिया में बहना है अगर, सौदा कर ले अपना खुशियां निचोड़ ले। ये ख्वाहिश भवर है जो रुकती नहीं, दुआ है ये ऐसी जो लगती नहीं। मर्जी में तेरी तो कुछ भी नहीं। बंदिया ना कर अपनी, हर सू खुदा है तू कुछ भी नहीं। बंदिया ना कर अपनी, हर सू खुदा है तू कुछ भी नहीं। अपने दिल दा महरम ना बन, रब दी भी तू मनिया कर। उसने बख्शी नेमत डाटी, कलिया बैके गिणया गए। ख्वाहिशें हैं साजिशें सवाल करेंगी, तेरी खुदी को बेच के वबाल करेंगी।
बवाल करेंगे। ओ पल पल मरेगा एक पल के लिए, जिंदगी को इस कदर मुहाल करेंगी। ये ख्वाहिश भंवर है जो रुकती नहीं, दुआ है ये ऐसी जो लगती नहीं। मर्जी में तेरी तो कुछ भी नहीं, बंदिया ना कर अपनी, हर सू खुदा है तू कुछ भी नहीं। बंदिया ना कर अपनी, हर सू खुदा है तू कुछ भी नहीं। तू जला कमला निमाड़ा है, फिर किस गल दा पंगा तू पाड़ा है। So far it was the melodious voice of यशल शाहिद, वबाल OST। अच्छा था, सुनने में अच्छा था। It looked more of a sad song and जिस तरह के विजुअल्स थे उसको तो देख के लग रहा है कि ये ड्रामा ज़्यादा इंटेंस है, और इसमें मोर ऑफ क्या कहते हैं कि इमोशनल ज़्यादा है एंड फनी कम है। फनी नहीं है इसमें वैसे तो, माइट भी, मतलब ये तो देखकर ही पता चलेगा, ऐसे तो मैं क्या ही कमेंट कर पाऊंगा। बट हाँ, आप बताइएगा आपको मेरे रिएक्शंस कैसे लगे। अगर अच्छे लगे तो प्लीज़ जो सब्सक्राइब बटन है नीचे दिया हुआ उस पर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यही मेरा मोटिवेशन है। हमें भी मोटिवेशन चाहिए काम करने के लिए, और ऐसे ही एंटरटेन करते रहें आपको, और आपके लिए नए नए OSTs लाते रहें। और जल्दी ही मैं मिलने वाला हूँ दिलजान से, दीपांकर से और हनी भाटिया से भी। उनके साथ भी हम मिलकर काम करते रहेंगे, OSTs लाते रहेंगे। ड्रामा स्टार्ट करना है, उस पर डिसीजन चल रहा है, पोल चल रहा है मेरे चैनल पे, ड्रामा मीम से मोहब्बत और प्यार के सदके पर। तो आप बताइएगा आपने कौन सा ड्रामा देखना है। थैंक्स बटन आ गया है, थैंक्स बटन जाइए, क्लिक कीजिए और अपना प्यार दिखाइए। कमेंट सेक्शंस में ऐसे ही सजेशंस देते रहिए ताकि मैं काम करता रहूं। और मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।